क्या सीन है यार, आगे पुल है, ब्रिज अहेड। रुक गए। नीचे मंदिर बहुत प्यारा है। बाकी जस्ट लुक एट द सीन मैन। भाई साहब, ऊपर अच्छी खासी बारिश हुई है, जिस वजह से जो है इतना ज़्यादा अपने को वाटरफॉल देखने को मिल रहा है यहाँ पे। ओ भाई साहब, जस्ट लुक एट द सीन। क्रेजी सीन है, क्रेजी।